यहाँ रही मेरी ड्राइंग। एंडी, तुमने अच्छा किया, लेकिन बहुत करीने से नहीं। मैरी, क्या तुमने सारी कैंडी खा ली? तब तुम्हें निश्चित रूप से बिल्ली नहीं मिलेगी। ठीक है, आगे बढ़ता हूँ। मिया, लेकिन तुमने मुझे खुश किया। तुमने बहुत सुंदर बिल्ली ड्रॉ किया है। तो इस दौर में यह तुम ही हो जिसे फजी मिलती है। वाह, कितना कूल! मैं आखिरकार एक नया दोस्त बनाने